हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर गणेश आपके सामने बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक ले आया हूँ। जो टॉपिक जब सबको परेशान कर देता है। आपको मालूम है क्या है वो? खर्राटा। खर्राटा यानी स्नोरिंग, जिसको मराठी में घोरना बोलते हैं। ये क्यों होता है कि जब भी नाक से हवा जाती है तब वो हवा जो है, तो ये हवा का ऑब्स्ट्रक्शन होता है घस्से में। वो ऑब्स्ट्रक्शन होने की वजह से अपने को खर्राटे आते हैं। जब अपन नाक से हवा लेते हैं तो हवा लेते समय वो घसे में से अंदर जाता है, तो उस टाइम में जो ऑब्स्ट्रक्शन होता है, कोई बलगम होता है या कोई ऑब्स्ट्रक्शन होता है, ये ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से खर्राटे आते हैं। तो ये खर्राटों के लिए जो मेन कॉज है, तो उसका सॉफ्ट पैलेट जो होता है अपने मुंह के रूट्स पे, वो सॉफ्ट पैलेट में वाइब्रेशंस होते हैं और ये वाइब्रेशंस के कारण अपने को खर्राटे आते हैं। तो ये खर्राटा जो होता है, तो जो आदमी बाजू वाला सोने वाला जो आदमी है, उसकी तो पूरी नींद हराम कर देता है। रात में पूरी रात वो सो नहीं सकता है उसके बाजू में या बगल में। तो ये जो खर्राटे वाले आदमी से सबसे परेशान रहती है तो उनकी बीबियाँ, मालूम है। तो इस खर्राटे के लिए अपने को इलाज करना है तो बहुत आसान है, जो अपन घर पे भी कर सकते हैं, या कोई आयुर्वेदिक दवा है या कोई होम्योपैथिक दवा है, वो जो अपन रेगुलरली लिया तो निश्चित अपने को ये खर्राटों से अपने को मुक्ति मिल सकती है। तो दोस्तों, इस खर्राटे से आपको हमेशा के लिए यदि मुक्ति पाना चाहते हैं तो मेरा जो वीडियो है आप अंत तक देखिएगा। तो खर्राटे का बेसिक कॉज क्या है, कारण देखेंगे तो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट कारण है मोटापा। जो लोगों को मोटापा है और जो लोगों को घसे में जो है चर्बी ज़्यादा जमा हो जाती है, उसके वजह से भी खर्राटे होते हैं। जो लोग दारू सिगरेट पीते हैं या कोई नशा करते हैं, जो लोग ट्रैंक्विलाइजर्स लेते हैं, उनमें भी जो स्नोरिंग होता है तो बहुत ज़्यादा प्रमाण में दिखाया गया है। आगे देखेंगे ये खर्राटे के कॉम्प्लिकेशंस क्या हैं। कॉम्प्लिकेशंस में सबसे बड़ा कॉम्प्लिकेशन है खर्राटों का स्लीप एपनिया। आगे चलकर जो खर्राटे हमेशा होने लगते हैं, ये जो खर्राटों का जो सिलसिला है बहुत दिन तक चलता है, तो उसका रूपांतर स्लीप एपनिया में होता है। और स्लीप एपनिया होने के बाद में कुछ डिसीज जो है हार्ट से रिलेटेड, तो वो अपने को डेवलप होते हैं। तो इसलिए ये जो खर्राटे हैं तो जो तुरंत इसका इलाज करना बहुत ज़रूरी है। तो ये स्लीप एपनिया क्या होता है? ये स्लीप एपनिया में ना 2 से 3 सेकंड तक जो सोते समय सांस रुक जाती है। वो सांस रुकने की वजह से वो जो है तो हृदय को जो है तो ऑक्सीजन का सप्लीमेंटेशन जो है तो कम होता है, और जो है इस वजह से हृदय की जो बीमारियां हैं डेवलप हो जाती है। तो दोस्तों, आपने इस चैनल को बहुत पसंद किया है, सबने मेरे को बहुत प्रोत्साहन भी दिया है। तो आज का वीडियो यदि आपको पसंद आता है तो आप इसको सब्सक्राइब करो, इसको लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो। तो क्या कर सकते हैं अपन ये खर्राटों के लिए? अपन घर पर भी कुछ इलाज कर सकते हैं खर्राटों के लिए। अपन सोते समय पीठ पे अपन सोते हैं, तो पीठ पे सोने के बजाय एक बगल में ऐसा एक साइड में सोए तो खर्राटों का प्रमाण जो है तो कम होता है। तो सिर ऊंचा करके सोने से भी खर्राटा कम होता है। खर्राटा छोड़ने के लिए धूम्रपान कम करना है। खर्राटा को छोड़ने के लिए स्मोकिंग को बंद कर देना है। खर्राटा छोड़ने के लिए अपने को अल्कोहल का कंजम्पशन है वो कम कर देना है। खर्राटा छोड़ने के लिए ट्रैंक्विलाइजर्स जो लेते हैं वो कम करना है। इन चीज़ों का जो यदि आप परहेज़ करते हैं तो डेफिनेटली आप खर्राटों से मुक्ति पा सकते हैं। खर्राटों को कम करने के लिए सबसे बेहतर उपाय है जो है तो वज़न कम करना, क्योंकि मोटापे की वजह से खर्राटा डेवलप होता है बहुत से लोगों में। तो वज़न कम करने के लिए अच्छी तरह से एक्सरसाइज लो, टाइम टू टाइम पे खाना लेना, अच्छी तरह से डाइट लेना है और अच्छी तरह से नींद लेना है। तो आपका वज़न कुछ दिन बाद, ये अपन पहला एक वीडियो भी बनाया था नींबू का, तो अपन गर्म पानी में सुबह शाम यदि आप नींबू भी लेते हैं तो भी आपका वज़न कम कर सकता है। और इस वज़न कम करने से आपके खर्राटे भी दिन ब दिन कम होते जाएंगे।
कुछ अपन आयुर्वेदिक रेमेडी देखेंगे। जो अणु तेल है ना, खराटों के लिए बहुत असरदार है। जो 2 बूंद है तो एक छेद में डालने के बाद में थोड़ा सा आराम करिएगा, बाद में थोड़ी देर बाद दूसरी छेद में डालना है, थोड़ी देर और आराम करना है, और यदि वो तेल जो है तो घसे के अंदर आ जाए तो थूक देना चाहिए। एक इलाज देखेंगे देसी घी का, बहुत ही असरदार पाया गया है। जो लोगों को स्नोरिंग होता है, जो लोगों को खर्राटे आते हैं, वो लोगों ने सोते समय यदि 2 बूंद हर एक छेद में, नाकपुरी में जो है तो हर एक छेद में यदि 2 बूंद देसी घी के डालते हैं, गाय के घी के डालते हैं, तो कुछ दिन में आप ये खर्राटों से मुक्ति पा सकते हैं। ये जो देसी घी है वो नाभि पर लगाया जाए 21 दिन तक या महीने भर तक, तो भी आप ये स्नोरिंग की प्रॉब्लम से मुक्ति पा सकते हैं। होम्योपैथी में 2 पेटेंट्स हैं जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट पाए गए हैं। उसमें जो है तो स्नोराइड बोल के एक दवा आती है, वो जो दवा है 10 से 15 बूंद तक खाने के पहले लेना है, खाने के बाद में सोते समय और 10 से 15 बूंद लेना है। 2 टाइम ये दवा लेना है, जिससे यदि आप ये दवा 2 महीना 3 महीना तक रेगुलर लेते हैं तो डेफिनेटली ये खर्राटों से आप मुक्ति पा सकते हैं। उसके बाद में आगे की दवा है WL45। WL45 ये भी बहुत ही असरदार स्नोरिंग के लिए दवा है। जो दवा अपन ने रोज 10 से 15 बूंद सुबह दोपहर शाम यदि 3 बार लेते हैं 2-3 महीना तक, तो डेफिनेटली ये स्नोरिंग की प्रॉब्लम से हमेशा के लिए आज़ादी पा सकते हैं। जो दवाइयाँ मैंने खर्राटों के लिए बताई है, स्नोराइड और WL45, ये दोनों का भी जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी तरह से नाम और किस कंपनी का होता है वो सब बता दूंगा, जिससे कि आप कोई होम्योपैथिक स्टोर में जाकर वो दवा खरीद सकते हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन में पूरा डिटेल पढ़िएगा, उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा।